अरे मालिक, जब से वो कमीना बुलडोजर आया है तब से आप मुझे भूल गए हो। अरे भैया, आपको तो सिर्फ भूले हैं, मैं तो गायब हो गया हूँ। अरे अब तो साले ये बुलडोजर की चटनी बना के मैं इसको पेल दूं। ये अब तो साले तुम्हारी तक दम नहीं है मुझे पेलने की। मुझे में 10 टायर हैं, 10 टायर। अरे साले टायरों की दुकान, एक राफ्टे में साले पूरे तेरे टायर खुल जाएंगे। अरे भूल गए क्या, मैं रोहित भाई की जान हूँ। अरे मैं भी दिलों की धड़कन हूँ, निशु भाई की जान। अरे साले चुप, दोनों के दोनों, वरना कान के नीचे लगाऊंगा दोनों के। आज तो निशु भाई के फैन बताएंगे किसका ज्यादा दबदबा है। अरे पूछ लो, मैं ही तो जीतूंगा।